यह गाय दादी के लिए हर रोज बहुत सारा दूध देती थी। दादी गाय के दूध से मक्खन बनाया करती थी और फिर दादी मक्खन को बाजार में बेचने जाती थी और बाजार में दादी का मक्खन यूं ही बिक जाता था क्योंकि लोगों को दादी का मक्खन बहुत पसंद आता था। फिर दादी के पास बहुत सारे पैसे आ जाते हैं और दादी सोचती है क्यों ना उन्हीं पैसों से एक नई मक्खन की शॉप खोली जाए। फिर दादी अपनी खुद की एक मक्खन की शॉप खोल लेती है और दादी की शॉप पर लोगों की भीड़ लगी रहती थी। लेकिन एक दिन दादी अपने शॉप पर चाय बना रही थी, तभी अचानक से गैस फट जाता है और दादी मर जाती है। अब गाय अकेली बचती है और रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।